हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप अच्छे होंगे। आ गए हैं सब घूमने। आज अलेक्सा भी आई है साथ में। और स्पार्क जी लगे अब टाल मटोल करने, घूमने से आगे जाने। चलो चलो स्पार्का और पिंकी बैठी सुबह सुबह अपनी फेवरेट जगह पे। बाकी बच्चे आगे चले गए घूमने। 2 बच्चे, 3, गब्बर, जेरी और जिमी। और आज लेक्सा भी घास खा रही है। लेक्शु घास खा रहा है। आज इसका मन हो गया हमारे साथ घूमने का, तो आ गई पापा को छोड़ के। चलो चलो आज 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 लेक्सा से हेलो। लेक्सा हेलो। हाँ हेलो बोलो। ओए अच्छा तो चलो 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 चलो। स्पार्क चलना। पिंकू आओ बेटा। चलो चलो आगे चलो। आज थोड़ा सा आओ। इसने घूमने का मार रहा कल्टी यहाँ से। चलो ये ड्रामे मत करा कर यार, यहाँ खड़ा होके। अलेक्सा लेके आओ इसको। मौसम आज थोड़ा अच्छा अच्छा है। थोड़े हल्के हल्के बादल हैं स्टार्टिंग में, और फिर साफ है। बाकी दिन का क्या पता। आजो बच्चों आओ। लेकिन अभी साफ है। दिन में तो डेली बारिश आ ही जाती है। पिंकी क्या हुआ बच्चे को? आजो लक्ष्य आजो। आज इसका मन हो गया कि आज मैंने जाना ही जाना। पापा को छोड़ के आ गई। इसको अच्छा लगता है इनके साथ चलना। आजो बच्चा आजो पिंकी आजो। मंडली में तो वैसे ही सब खुश रहते हैं। ये मंडली में ही जाना है हमने। हैं पिंक आओ। पहुंच गए लास्ट में बच्चे। 3 ही आज। अलेक्सा ने भी आज मज़ा ले लिया घूमने का। खुश खुश रहती है। ज़्यादा देर नहीं रुकते हम यहाँ पे, चलते हैं। सुनसान सा एरिया है, डरावना सा एरिया है। चलो चलो वापस चलो बेटा। ज़्यादा देर नहीं मैं रुक सकती यहाँ पे। इस नाले में होता है दिन में भी, तो अभी तो सुबह सुबह ही है। ये खूब इंजॉय करती है इनके साथ अलेक्सा भी। चल बच्चा। ये कौन सा खेल चल रहा है तुम्हारा? खुश होके। चलो चलो। पिंकी मैडम सबके साथ ही कंफर्टेबल रहती है। इंसान क्या, जानवर क्या, कोई भी सबके साथ खुश। अलेक्सा भी इसके साथ खूब खुश। ये सभी के साथ खुश रहती है, सबके साथ कंफर्टेबल रहती है पिंकी। इंसानों के साथ ही बहुत प्यारा बच्चा है। चलो चलो चलो। ऐसे दिख कैसे दिख रहा है? हाँ तेरे को कोई दिख रहा है? हो चलो चलो अब वापस चलो। चलो तो घर चलो। चलो दोस्तों मिलते हैं घर जाके। हम वापस आ चुके हैं, लेकिन चढ़ाई का रास्ता है तो चलो आजो आजो आओ आओ आओ। कोई बात नहीं, आने दो इनको। आपको मैं जैरी दिखाती हूँ। जैरी वहाँ से पीछे लगी थी। जैरू सॉरी जिमी। जिमी हे जिमी गुड मॉर्निंग। पिंकू आओ।
आगे घूम के चलो। गुड गर्ल। आ चल पिंकी का बेट की पिंक आओ। पिंकी जल्दी आ बेटा। जिमी चलने दे बेटा बच्चे को। चलो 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 चलो। अब पहुंच गए ना घर। स्पार्क सबसे आगे। अच्छा अच्छा छुड़ाओ अपनी जान और भागो। पहुंच गई तुम अपनी फेवरेट जगह पे। चलो चलो आओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। पहुंच गए घर। बैठ गया स्पार्क भी थक गई। हाँ जी क्या हुआ। चलो इसकी सफाई कर लेते हैं। साफ सफाई हाथ पैर इसके। हाँ जी फिर मिलते हैं। बाकी बच्चे से मिलाते हैं आपको। वहाँ ना गब्बर सोया था तो गब्बर जोर जोर से खराटे ले रहा था। जब तक मैं उसके पास गई तो शायद मैं यह हट से उठ गया। उसकी नींद कच्ची होगी तो खराटे लेना बंद हो गए। हाँ स्पार्क सोया है। वहाँ गब्बर सोया है। स्पार्क तो अभी नींद में से खुली हैं आँखें स्पार्क की। तो स्पार्क तो ऐसे ही पड़ा है। पढ़े हो आप पढ़े हो। स्पार्क को क्या नींद से तो बराबर। सो जा मम्मा नहीं डिस्टर्ब करती मैं आपको। ये तो गब्बर खराटे ले रहा था। जब तक मैं उसके पास गई तब उसने खराटे लेना बंद कर दिया। जोर जोर से खराटे ले रहा था उड़ो करके। जेरी वहाँ बैठी है। शायद नहीं दिख रही है। देखिए भी थोड़ी सी देखो। अरे ये वाली जो यहाँ बैठी है। बुला रही है अंदर आ जाओ। खेल खेल के बारिश हो रही है। ज़्यादा तो नहीं है बिल्कुल अभी बारीक सी है। कि आजा स्पार्क गब्बर और जिमी यहाँ बैठे। पिंकी तो चलेगी। पिंकी ज़्यादा बागी हो रही है आजकल पता नहीं। चलिए एक हंस के आता है ऊपर से। देखा होना कभी कभी वीडियो में आपने। तो उस हंसकी के साथ चली गई है ऊपर को। सबसे दोस्ती कर लेती है। उसके साथ खाना खुना खा के बैठी थी नीचे लेंटर पे पार्किंग में तो कट ली वहाँ से। और गबरू जी है। की वर्षा है। सुकून की नींद आ रही है इसको बच्चे को। क्या वजह रुको हैं। कौन था आया वहाँ। और आया था कोई। गिर गिरी अभी नीचे। कोई नहीं घूमी घूमी करने आया था वो। अभी एक बहुत बड़ा डॉगी आया था तो उसके लिए सब ओरे चौड़े देखो। ये भी खड़ा गेट। मैंने गेट के अंदर बंद किया है इनको क्योंकि ये उसको अटैक करने के मूड में रहते हैं। इसलिए मैंने इनको अंदर बंद किया होता है। लेकिन अब ये चाह रहे मैं इनको खोल लूँ तो मैं खोल देती हूँ गेट। जाओ गब्बर का टेरर है। नहीं करती गेट बंद रे बाबा। जाओ सब अटैकर बने होते हैं तुम लोग हैं। चलो चला गया। कहाँ गया। सब बैठे यहाँ पे। बारिश हो चुकी। धीरे पानी पियो। इतने जोर से कौन पानी पीता है जिमू। बहुत बड़ी होगी भाई ये लड़की बहुत बड़ी होगी। बहुत बड़ी जिसको बोलते हैं।
जी पता नहीं कहाँ चले गए, इधर चले गए बाहर भागते हुए, उसी डॉगी के पीछे रोड में। बारिश लगी, आ जाओ गब्बर। जहरू का ये सुख है, जाएगी नहीं कहीं भी, अलर्ट कर देगी सबको। आ गया गब्बर भी, अलर्ट कर देगी सबको, दोनों आगे। आ जाओ आ जाओ, बारिश लगी, मम्मा जल्दी आओ। अलर्ट कर देगी कि हाँ खतरा, भागो उठो जागो। लेकिन हिलेगी नहीं। यहाँ बैठी थी, वहाँ सोई थी पहले, फिर उठ के बैठ गई, लेकिन निकली नहीं, आई नहीं। बाहर से घूम के सीधे अंदर, रुकना नहीं है भाई। आपको बताऊं कहाँ इन्होंने नया काम सीखा है आजकल सबने। मैं नीचे रह गई और भाई बॉस लोग अंदर आ चुके। ये है एक, दूसरा तो कहाँ गया, ओ गॉड। दूसरा देखो कमरे में बैठा अंदर। गब्बर क्या है बेटा ये, इसे बाहर तुम्हारे को कहीं नहीं आती नहीं इधर हैं? क्या सीख रहे हो नया काम तुम अंदर आने का? अच्छा वाला घर बनाया तुम लोगों को है। पाग का फेवरेट प्लेस वॉशरूम। इसको पता नहीं क्यों वॉशरूम में अच्छा लगता है जी। तो यहाँ पे ठंडा होता होगा, पंखे के नीचे भी ज़्यादा पसंद करता है। तो ठंड तो बहुत होगी वैसे, पर वॉशरूम में जाना बहुत पसंद करता है। पिंकी हो गई है बागी, सुबह सुबह आएगी शाम को आएगी, दिन में गोल रहती है, कहाँ रहती है भगवान ही जाने। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और प्लीज़ सब्सक्राइब करो मेरे स्पार्को का चैनल, मेरे बच्चों का चैनल, इनको खूब सारा प्यार दो, और लाइक करो, कमेंट करो अच्छे अच्छे, और अपना ध्यान रखो। बाय बाय।